जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, असली न्यूज़ मॉडल पार्ट 1 मेरे चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें। जनाब ये डेग नाला है जहाबाद काला शाह काकू, माशाल्लाह पुल है। ये पुल के ऊपर खड़े हम, जीटी रोड नेशनल रोड है और यहाँ की माशाल्लाह आवाम भी देखने आ रही है। तो पानी बहुत है, वो दीवार टूट गई है, वो पानी अंदर जा रहा है सारा। ये पानी देखें माशाल्लाह, ये अल्लाह ताला रहमत करे। सब्र शुक्र के सिवा भी कुछ नहीं है। अपनी मदद आप लड़े, हुकूमत फासती इंतज़ाम करे, जहाँ लोग परेशान हैं उनको खाना मुहैया करे। गाँव में जो लोग हैं, ये सड़क के पास तकरीबन लोग बेरोज़गार भी बैठे हैं और जो इंतज़ाम है वो करे। जी ऐसे न्यूज़ मदर पार्ट 1 to 10 मेरे चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें।